सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं बेनाड्रिल कफ फार्मूला सिरप। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 mg, अमोनियम क्लोराइड 138 mg, सोडियम सिट्रेट 57.03 mg तथा एथेनॉल 0.2625 ml का कंपोजिशन पाया जाता है। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 55 रुपये। चलिए इस सिरप के कंपनी के बारे में जान लें। तो दोस्तों यह सिरप जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा कफ सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में सर्दी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे के गले में खराश हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सर्दी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सूखी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। आँखों से पानी गिरता हो उसमें इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। पेशाब में जलन होता हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। पथरी की समस्या हो उसमें भी इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। एलर्जी या खुजली होता हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के डोज के बारे में जान लेते हैं। यदि आपका बच्चा 8 से 12 kg के बीच में हो तो उसे 3 से 4 ml दिन में 2 से 3 बार दे, बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी होना, पेट में दर्द होना, घबराहट होना, शरीर पर लाल दाने निकल जाना, खुजली होना, सिर दर्द करना इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की समस्या हो, लीवर रोग की कोई समस्या हो, शुगर की बीमारी हो, गुर्दे की कैंसर हो, दमा की बीमारी हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। वीडियो अच्छा लगा हो
तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।